आज वो बात बताना चाह रही हूँ तमाम मीडिया वालों को भी और पाकिस्तान इमरान ख़ान साहब को भी और बैरिस्टर सुल्तान साहब को भी कि हमारा हमारी टिकट को तब्दील किया गया है जबकि सबिया खातून के नाम का टिकट जारी हुआ और ख़वा नशिस्त के लिए नशिस्त के लिए सबिया खातून कोटली पूरी डिटेल मौजूद है पूरा आज़ाद कश्मीर वालों को पता है तमाम अखबारों में भी आया तमाम नेट पर भी चला और हमें इतला नहीं दिया गया कागजात कब जमा हो रहे हैं और ये खामोशी बा की बात है के मुजफ्राबाद के लोग खामोश रहे जहाँ से टिकट जारी हुआ हमारे नाम का और फिर वहाँ जो है सबिया सिद्दीक कैसे आ गई सबिया सिद्दीक मीरपुर की चौधरी बिरादरी की लड़की है उसने क्या काम किए हैं पहले मुझे बताया जाए ये बहुत बड़ा मैं बहुत बड़ी तूफ़ान बनेगी ये बात के आज़ाद कश्मीर ज़िला कोटली ये एक खातून जो पूरी ज़िंदगी पार्टी को दिया और 126 दिन धरने में रही और ख़ान साहब को वज़ी अजम बनाकर सुबह पाँच बजे बनी गाला से निकली और कोटली पहुँची और उस औरत को तकदीश गिलानी जैसी औरत जिसने मेरे टिकट को तब्दील करवाया सबिया सद्दीक़ के नाम पर सबिया ख़ातून का टिकट जारी हुआ तमाम जब वायरल हो गया और उसको तकदीश गिलानी को इस बात का इलिम नहीं था कि यह वायरल होगा तो इसने क्या किया नोटिफिकेशन में सबिया सिद्दीक मीरपुर लिखा जबकि सबिया खातून कोटली है खातून के जगह सिद्दीक़ लगाया और कोटली की जगह पर मीरपुर लगाया गया और ये टिकट सबिया सिद्दीक के नाम पर भेज दिया गया और मुझे ये भी नहीं पता चला कि कागजात कब जमा होंगे ये तमाम शैतानी हरकत तकदीस गीलानी, जिससे मेरा कोई लेना देना नहीं है अगर वो प्रेसिडेंट बनी तब भी मुझे इनम नहीं कि वो कहाँ से मरकज़ का अहदा लेकर आई और अपने पूरी पार्टीम को लेकर गई और सैफुल्ला न्याजी से वो मरकज़ी अहदा लेकर आती है जबकि बैरिस्टर सुल्तान मरकज़ का हमारे यहाँ पूरे आज़ाद कश्मीर का वो प्रेसिडेंट है पार्टी सदर है बैरिस्टर को जो अहमियत नहीं देता हम उस औरत को नहीं मानते और बिल्कुल नहीं मानते क्योंकि पार्टी सदर की अहमियत जब नहीं रहती है तो फिर हम पाकिस्तान से जाकर ओहदा लेकर आए क्यों लेकर आए ऐसे उदे से घर में बैठना बेहतर है जो किसी को धचका पहुंचाकर अपने सीनियर को और अपना अहदा लेकर आए और ये दिखाए कि हम पाकिस्तान से ताल्लुक़ ले ता किया हुआ है तो पाकिस्तान की खातून मैं हूँ मैं कराची की औरत हूँ यह तकदीस गिलानी कान खोल करके तुम सुन लो तुम्हारी अगर समझ में नहीं आता मैं तुम्हें वहाँ पर पहुँचाऊँगी जहाँ तुम्हारे कैरेक्टर वाइज हैं तुम पहले अपने कैरेक्टर को बचाओ तकदीस गिलानी मेरे टिकट को तुमने तब्दील कर पाया सबिया सिद्दीक के नाम पर मैंने मेहनत किया आजाद कश्मीर में फल तुम खाओ ये बाले खोल करके चलना ये कोई इस्लामी औरत का काम नहीं होता पर्दे के अंदर जो खातून रह करके इज्जत के दायरे में काम करती है उनके पूरे माशरे में पूरे मोहल्ले में अपने घर में पूरे मुल्क में पूरे वतन में उसकी इज्जत बनती है तुम जैसी औरत वो तो मैं सदर अपने ऊपर से मैं सदका करके फेरने फेर करके और फेंकने वाली हूँ अरे इज्जत नहीं तो क्या चीज है कौन सा मेरा तुमने मेरा टिकट सबिया सिद्दीक को देकर तुम क्या सोच रही हो कि तुमने बड़ा अच्छा काम किया है मुजफ्फराबाद में मैं मौजूद नहीं थी तो तुम क्या समझती थी अपने आप को कि तुम हो क्या चीज तुमने हमारी शिकायत हमारी बातें मेरी बातें बहुत की हैं तुमने अब मेरे से सुनो तुम्हारा और मेरा मुकाबला होगा तकदीस गिलानी तुमने अपने आप को बहुत कुछ आगे समझ लिया है लेकिन तुम्हारी जैसी मैं नहीं हूं और ना बनूंगी और ना अल्लाह तुम्हारे जैसा बनाए मुझे क्योंकि इज्जत बहुत बड़ी चीज होती है इज्जत नहीं तो कुछ भी नहीं तुमको तो शर्म आनी चाहिए अरे पराडो पचारो कोई चीज नहीं होता तकदीस गिलानी अल्लाह जब इज्जत देता है तो वो लोगों के जुगियों में जाकर भी दे देता है तुम चीज क्या हो अपने आप को सोचना तुम जैसी औरतें ना बहुत है मुल्क में लेकिन इज्जत नहीं है तुम्हारे पास दौलत बहुत होगा और हमारे पास इज्जत है दौलत और इज्जत का मुकाबला कर लो गिलानी दीजानी पार्टी से उठ करके आ गई हो यहाँ बालों का लटे खोल करके चलना कोई इज्जत नहीं होता इज्जतदार औरत जो होती है उसकी दुनिया तारीफ करती है उसको कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती हमें तुमने मेरा से टिकट छीना है और एक बात याद रखना पूरी मुल्क पूरे आज़ाद कश्मीर में मेरी मुझे लोग मुबारकें दे रहे हैं तकदीर गिलानी मैं जीत करके भी हार गई हूँ और हार करके भी जीत गई हूँ तुमने मेरा टिकट छीन लिया लेकिन मेरी इज्जत तो नहीं छीनी मुझे लोगों ने मुबारकें दे रहे हैं पूरा इस्लामाबाद मुबारक दे रहा है क्योंकि यह खबर अखबार में लगी है क्योंकि ये खबर नेट पर आ गई है और यह झूठी खबर नहीं है लेकिन तुमने जो काम किया है हमें उदा तो मिल जाएगा तद्दीश गिलानी तुम्हारे मुंह के आगे मैं आ रही हूँ फ़िक्र ना करो पूरी मीडिया वाले आप भी जान जाएं कि हमारे टिकट मेरे नाम का जारी हो गया और उसके बाद नोटिफिकेशन में तब्दीली हुई नोटिफिकेशन में तब्दीली हुई है इस मुजफ्फराबाद में मेरा नाम बोला जा रहा था और नोटिफिकेशन में आया सिद्दीक ये तब्दील किसने किया तदीस गिलानी तुमने किया है तुमने करवाया है जिन लोगों से यह काम करवाया है अपने चमचों से याद रखना कभी कभी तुम्हारा अपना थप्पड़ तुम्हारे मुंह पर पड़ेगा दुश्मनी ज्यादा अच्छी चीज नहीं होती है और मकर भी अच्छी चीज नहीं होती है अपने दौलत पर नाज मत करो हराम की दौलत है तुम्हारे पास हलाल की है नहीं अगर हलाल की होती तो ज़मीन पर पैर रख कर के तुम चलती हवा में ना उड़ती आइंदा मेरे साथ टकराने की कोशिश ना करना और अपने आप को खुदा ना बनो इंसान बनो इंसान तकदीश गिलानी इंसान की बच्ची बनो थोड़ा तुमने पीपुल्स पार्टी में जितना गंद बनाया वो भी हमें मालूम है अब में आकर के गंद बना रही हो वो भी मुझे मालूम है ये मत समझना कि हमें रिपोर्टें नहीं मिल रही है तुम्हारी और जो मर्द तुम लोगों के साथ चल रहे हैं बेहुदा मर्द उनका भी मुझे पता है तो आईंदा अपनी जुबान, अपनी जुबान लगाम में रखना। जो शरीफ आदमी होता है जब बोलता है ना तो फिर रोड पर बोलता है तुम्हारा तुम्हारे जैसे लोगों को ठीक है ना मेरे सबर की इंतहा हो चुकी है जगदीश गिलानी आइंदा ये समझ लेना तुम्हारी दौलत हमारे जूते के नीचे है और तुम्हारी इज्जत वो भी हमारे जूते के नीचे है मैं ऐसी औरत को तो पसंद करती नहीं हूँ ठीक है ना हम लोग हैं लो और इज्जत दार लोग सही सैतानी हूँ मैं और सैदानी के आगे टक्कर नहीं लेना नहीं तो बहुत बुरा होगा तुम्हारे साथ दो दो करना छोड़ दो तुम तुमने ये नहीं समझना कि मैं इमरान खान तक नहीं पहुंच सकती हूँ तुम ये ना समझना कि मैं बुस्तार तक नहीं पहुंच सकती हूँ मैं बहुत जगह पहुंच सकती हूँ लेकिन मैं इज्जतदार औरत हूँ इज्जतदार औरत हूँ वो लोग अपना काम कर रहे हैं हम ये नहीं दिखाते कि हम बुजदार के साथ पिक्चर बनाया हुआ है हम ये नहीं दिखाते कि हम जो है अमजद न्याजी के साथ पिक्चर बना रहे हैं हम ये नहीं दिखाते हम उनकी इज्जत करते हैं और इमरान खान हम इमरान खान हैं हमने आज़ाद कश्मीर में पार्टी को लॉन्च किया तुम कौन होती हो करने वाली पार्टी को शर्म करो बेउदा हरकत कर छोड़ दो तुम आइंदा ऐसा नहीं करना तमाम मीडिया वाले ये मेरी वीडियो को वायरल करें ताकि खान तक पहुंचे मुझे नीचा मत दिखाना ये मैं बता दूं झूठे मैं इमरान खान हूँ यह याद रखना तुम्हारी जैसी औरत इमरान खान नहीं बन सकती तुम्हारी जैसी औरत इमरान खान नहीं बन सकती तुम्हारे जैसी औरत इमरान खान के पैर के नीचे ये याद रख